अस्सलामु अलैकुम वरहमा अल्लाह वबरकाता। आज की वीडियो में हम आपके लिए लाए हैं एक बेहतरीन और खूबसूरत नस्ल की गाय जो हमारे देहाती इलाकों में बहुत ज़्यादा पाई जाती है। ये गाय न सिर्फ देखने में दलक्ष है बल्कि दूध की पैदावार के लिहाज से भी बहुत बेहतरीन समझी जाती है। यह नस्ल किसानों के लिए बहुत फायदेमंद है क्योंकि ये ज़्यादा दूध देती है और उसकी देखभाल भी निस्बतन आसान होती है।